एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आज के मौसम समाचार में। मौसम से संबंधित ताजा खबरों को पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें इंडिया वेदर न्यूज को। और आपकी जिले की जानकारी जानना चाहते हैं हमको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। चलिए देखते हैं कैसा रहेगा पूरे देश में आज मौसम का हाल। आपको बता दें, देश के कई हिस्सों में मानसून की बारिश कहर बरपा रही है। मौसम विभाग ने अगले 2 दिन तक दिल्ली, हिमाचल, बिहार के कई इलाकों, राजस्थान, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, चंडीगढ़, हरियाणा, झारखंड, कर्नाटक सहित कई राज्यों में बारिश का अलर्ट जारी किया है। बंगाल की खाड़ी में बन रहे लो प्रेशर की वजह से मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात और उत्तरी महाराष्ट्र के इलाकों में अगले 2 दिन तक एक्टिव मानसून की स्थिति बरकरार रहने वाली है, जबकि उसके बाद बारिश की गतिविधियां कम होंगी। उत्तर प्रदेश की बात करें तो आज कई जिलों में भारी बारिश की संभावना है। दिल्ली एनसीआर में मंगलवार को दिन भर बादल छाए रहेंगे। कई इलाकों में हल्की वर्षा हो सकती है। हवा की गति 20 से 30 किलोमीटर प्रति घंटा एवं पारा 34 से 36 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना है। उमस भरी गर्मी से राहत बनी रह सकती है। यूपी के कुछ जिलों में 2 दिन भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। उत्तर प्रदेश में इस हफ्ते भारी बारिश की संभावना है। मौसम विभाग के मुताबिक मंगलवार और बुधवार को यूपी के अलग अलग स्थानों पर गरज चमक के साथ भारी बारिश के आसार हैं। वहीं बिजली गिरने की भी आशंका है। इसके साथ ही राज्य के दूसरे हिस्सों में बारिश या गरज के साथ बौछारें पड़ने का अनुमान है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों में जिन जिलों में भारी बारिश की संभावना जताई है उनमें कानपुर नगर, कानपुर देहात, लखनऊ, बाराबंकी, अयोध्या, गोंडा, बस्ती, अम्बेडकर नगर, सीतापुर, शाहजहांपुर, एटा, आगरा, मथुरा, हाथरस, अलीगढ़, फिरोजाबाद, इटावा, औरैया, मैनपुरी, जालौन, फर्रुखाबाद, हरदोई, कन्नौज, उन्नाव और कासगंज में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। इसके साथ ही बांदा, चित्रकूट, प्रयागराज, सोनभद्र, मिर्जापुर और आसपास के इलाकों में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। इसे देखते हुए येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। बिहार के पटना सहित 14 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। यहाँ पिछले कुछ दिनों से सुस्त पड़ा मानसून अब एक्टिव हो गया है। मौसम विभाग ने राज्य में मंगलवार को 14 जिलों में हल्की आंधी के साथ अच्छी बारिश होने की संभावना जताई है, जिसमें भोजपुर, बक्सर, कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, अरवल, गया, नवादा, नालंदा, जहानाबाद, बेगूसराय, लखीसराय और शेखपुरा शामिल है। वहीं मध्य प्रदेश के कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मध्य प्रदेश के ज्यादातर शहरों में भारी बारिश हो रही है। भोपाल में रात भर से पानी गिर रहा है, जिसके चलते राजधानी में जगह जगह जल जमाव के हालात हो गए हैं। कई नदियां, नाले उफान पर है। ज्यादातर डैम के गेट खोल दिए गए हैं। मौसम विभाग ने 16 अगस्त को जबलपुर, भोपाल और इंदौर में भारी से भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। भोपाल के आसपास के जिलों रायसेन, विदिशा और सीहोर में भारी बारिश का अलर्ट है। मौसम विभाग के मुताबिक 16 अगस्त को पश्चिमी मध्य प्रदेश, विदर्भ, कोकण और गोवा में गरज के साथ मध्यम बारिश होने की संभावना है। राजस्थान और गुजरात के क्षेत्र में 16 से 17 अगस्त के बीच बारिश होगी। सौराष्ट्र और कच्छ में 16 और 17 अगस्त को बारिश होगी। पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़ और पूर्वी मध्य प्रदेश के इलाकों में 18 और 19 अगस्त को मध्यम बारिश के आसार हैं। उड़ीसा में 18 और 19 अगस्त को भारी बारिश की आशंका है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल में 18 और 19 अगस्त, झारखंड, छत्तीसगढ़ और पूर्वी मध्य प्रदेश में 19 अगस्त को भारी से बहुत भारी बारिश होगी। मौसम विभाग ने बताया है कि जम्मू कश्मीर में मंगलवार को गरज के साथ बारिश होगी। हिमाचल प्रदेश में 17 और 18 अगस्त को बरसात होगी। झारखंड, छत्तीसगढ़ और पूर्वी मध्य प्रदेश में 19 अगस्त को बारिश की संभावना है। हम उम्मीद करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। ये जानकारी यदि आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। हम आपको मौसम से संबंधित पल पल की जानकारी देते रहेंगे। वीडियो में बने रहने के लिए शुक्रिया। देखते रहें इंडिया वेदर न्यूज।